हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अगर आपके पास वीवो का फ़ोन है और वीवो के फ़ोन में अगर आपका जो आवाज़ है बहुत ही कम आ रहा है, या आपका फ़ोन वीवो का बहुत पुराना मॉडल का है और आपका जो आवाज़ है बहुत कम हो गया है, तो आप अपने आवाज़ को कैसे 1 सेकंड के अंदर में 300 गुना बढ़ा सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। अगर आपकी भी आवाज़ कम है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और जो ट्रिक मैं कहूँगा उसको कर लीजिए, आपकी आवाज़ बढ़ जाएगी। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए दोस्तों, आवाज़ को बढ़ाने के लिए सबसे पहले आप लोगों को करना क्या है कि वो अपने फ़ोन की प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, वॉल्यूम प्लस वॉल्यूम बूस्टर साउंड, और इस ऐप को इंस्टॉल कर ओपन करना है। जैसे दोस्तों ओपन करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। कंटिन्यू टू टैप का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर बूस्टर का ऑप्शन होगा। यहाँ देख सकते हैं यह बूस्टर बटन बंद होगा, इसको ऑन कर देना है। आपकी जो सेटिंग होगी यहाँ पर देखिए 125, 150, 175 और मैक्स, आप जितना चाहे उतना आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। आप अपने हिसाब से 125%, 150%, 175%। यहाँ से दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर आवाज़ को बढ़ाएंगे, आपकी आवाज़ इतना ज़्यादा बढ़ जाएगी कि आपको कानों पर यकीन नहीं होगा। तो पहले आप 125 कर देख लें, फिर 150, फिर 175, जितना ज़्यादा चाहें आप यहाँ से अपनी आवाज़ को बढ़ा सकते हैं वीवो के फ़ोन के अंदर। तो दोस्तों इस वीडियो में यही बता रहे थे। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।